दोस्तों दादी के पास दो टाइगर थे, एक इंडिया का और एक पाकिस्तान का। इंडिया का टाइगर मेहनती था, दिन में जंगल से लकड़ियां लाता और घर आकर दादी के लिए खाना बनाता। दादी भी उससे बहुत खुश रहती। वहीं पाकिस्तान का टाइगर दिन भर दारू पीता और घर आकर दादी से लड़ाई करता। एक दिन दादी को बहुत गुस्सा आया और दादी ने रेसिंग मुकाबला रखने का फैसला किया और बोली, जो टाइगर रेस जीतेगा वही मेरे पास रहेगा। अब दोनों टाइगर आमने सामने आ जाते हैं और मुकाबला शुरू होता है। दोनों टाइगर फुल स्पीड से भागते हैं और एक साथ फिनिशिंग लाइन को टच करते हैं। अब फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तान को जिताना है तो कमेंट करो और अगर इंडिया को जिताना है तो लाइक सब्सक्राइब करो। और कौन जीतेगा कमेंट में बताओ। इंडिया